इस ग्राउंड पे मैं नहीं खेलूंगा, यहाँ पे भूत रहते हैं। आते अबे भूत कुछ नहीं होता, चल कुछ नहीं। अबे चल होती नहीं। मैं तुम्हें अभी बोल रहा हूँ, दूसरे ग्राउंड पे चलते हैं, यहाँ पे रिस्क है। अरे तू डरता बहुत है यार, कुछ नहीं होता, चल तेरे साथ है ना, हम भी तो हैं, चलो। विकेट यहाँ पे लगा। है तू बाउंड्री वाला, चल। लग गई विकेट। चलिए एम्पायर साहब टॉस कीजिए। रेडी? हाँ रेडी। सिक्का कहाँ गया? देखिए एम्पायर साहब, ये मजाक का टाइम नहीं, समझिए आप, लेट हो रही है, चलिए टॉस कीजिए, टॉस कीजिए। देखिए अंपायर जी, आप हमें ना गाली देने पे मजबूर करें, टॉस करो वरना। यार ऊपर सिक्का फेंक तो रहा हूँ, पता नहीं कहाँ जा रहा है। आपको शर्म नहीं आती इस उम्र में झूठ बोलते हुए? अच्छा आप यार जाओ बैटिंग करो। चल चल चल, रेडी। चल चल बॉल उठा। अबे भोसड़ी के, ये कौन सा मजाक है? कसम से मैंने बॉल को फेंका है। देख बाल करा, तू मजाक मत कर। चल दूसरी बॉल दे। बोल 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 बोल। भोसड़ी के ये भागो बे। साले भागो, मरने वाले हैं। रुको रुको, कैप्टन कहाँ है हमारा?